गायनी ओपीडी में हमारे पास पेशेंट आता है बुखार के साथ और खांसी के साथ, देंगे प्रेग्नेंट वुमेन को। प्रेग्नेंट वुमेन खांसी और बुखार के साथ आपके पास आती है, आप सबसे पहले उसको जनरल ट्रीटमेंट देंगे, कहेंगे भाप लें, कोई गर्म कावा पिएं और उसके अंदर शहद डालकर, ये हम जनरल ट्रीटमेंट देंगे। कोई एंटीबायोटिक देनी है हम तो कैप्सूल एम्पिसिलिन का देंगे और यहाँ टैबलेट देंगे कोएमोक्सिक्लेव की, दिन में 3 दफ़ा। एजोमैक्स या जेट्रो सिर्फ शाम में 1 दफ़ा। अगर हमने जेट्रो या एजोमैक्स या एजिथ्रोमाइसिन को एक दिया तो सिर्फ शाम में 1 दफ़ा रात के टाइम। अगर कोई हमने दी है एम्पिसिलिन या कोएमोक्सिक्लेव 625 mg की तो दिन में 3 दफ़ा। और हमने अब खांसी का सिरप देना है डाइफेनहाइड्रामीन की क्लास से, सिरप ओल्कफ 2 टीस्पून देने हैं 2 या 3 दफ़ा दिन में 5 दिन के लिए। और खांसी के लिए हम देंगे पेनाडोल या पैरासीटामोल। नेक्स्ट ओपीडी में हम पढ़ेंगे प्रोडक्टिव कफ, जो किसी बलगम के साथ आ रही है, खांसी के साथ आ रही है और बुखार के साथ आ रही है, ये प्रेग्नेंट वुमेन के लिए ओपीडी है।